हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और बहुत दिन के बाद ब्लॉग बना रहा हूँ। 15 दिन हो चुका है, बिल्कुल एक भी ब्लॉग नहीं, कुछ नहीं। आज ब्लॉग बना रहा हूँ। और मैं किस चीज़ का आपको वेट किया था, क्या फंक्शन था, क्या सरप्राइज़ था, वो आपको कुछ दिन में वीडियो आ जाएगा। लेकिन आज स्टार्टअप के लिए थोड़ा हल्का फुल्का छोटा सा वीडियो खाली अपलोड कर दे रहा हूँ माइंड फ्रेश के लिए। और जो जिस वीडियो के लिए मैं 15 दिन तक मतलब फुल बिजी था, उसका वीडियो थोड़ी देर में आ जाएगा। बस आज थोड़ा हल्का फुल्का वीडियो छोड़ रहा हूँ और आप लोग भी मज़ा लीजिए। मुझे पता है आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद आया होगा, अच्छा भी लगा होगा। और इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप लोगों से जल्दी मुलाकात होगी अगले वीडियो पे। तब तक गुड बाय।